أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم نے حدیث کا پہلا درس انشاءاللہ العزیز پڑھنا ہے اور آغاز ہم کریں گے حضرت امام نووی رحمہ اللہ کی شہرہ آفاق کتاب ریاض الصالحین کا پہلے میں اس کتاب کا تھوڑا سا تعارف کروا دوں کہ یہ کتاب ہے کیا اور اس کا نام جو رکھا گیا ہے وہ انتہائی عمدہ اور انتہائی پیارا ہے میں پہلے اس کا کتاب کا تھوڑا سا تعارف کروا دیتا ہوں اس کا نام دیکھیں ریاض الصالحین من کلام سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کہ کہتے ہیں کہ یہ رسولوں کے سردار کے کلام میں سے نیک لوگوں کا باغ یہ اس پوری کتاب کا معنی ہے ریاض کہتے ہیں باغ کو صالحین میں نیک کلام میں باتیں کلام سید المرسلین رسولوں کے سردار یعنی کہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ نام ہی انہوں نے بڑا ہی سوچ کے اور سمجھ کے بہت پیارا سا رکھا کہ رسولوں کے سردار کے کلام میں سے نیک لوگوں کا باغ الحمدللہ بہت پیارا نام ہے اچھا دوسرے نمبر پر ہے اس کتاب کی خصوصیت تاکہ ہمیں پتہ چلے ہم جو کتاب پڑھنے لگے ہیں نا یہ کتاب انتہائی خصوصیات کی حامل ہے اس کتاب کے اندر ہر جو بھی باب شروع ہوگا نا اس کتاب کے شروع میں حضرت امام نووی جو کہ اس کتاب کے مصنف ہیں ان کا بھی میں انشاءاللہ آگے تعارف کرواتا ہوں تو انہوں نے سب سے پہلے اس موضوع کے مطابق قرآن آیات کو پیش کیا ہے قرآن آیتوں کو لے کر آئے ہیں پھر اس کے متعلق جتنی بھی صحیح بخاری کی صحیح مسلم کی یا باقی کتابوں کے اندر احادیث تھی نا جو صحیح تھی انہوں نے خود مقدمے کے اندر کہا ہے کہ میں صرف ان احادیث کو ذکر کروں گا جو کہ بالکل صحیح ہوں گی ان احادیث کو انہوں نے ذکر کیا جتنی بھی ہو سکی ہیں تو میرا یہ دعویٰ ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی جمعہ پڑھانا چاہے تقریر کرنا چاہے کوئی درس دینا چاہے کسی جگہ کے اوپر بات کرنے کسی موضوع پہ پڑھ جائے تو بہترین سب سے اعلیٰ جو کتاب ہے نا اس کے لیے یہ ریاض الصالحین ہے کیونکہ اس کتاب کے اندر سارے موضوع بنے بنائے ہوئے ہیں یعنی کہ مثال کے طور پر جب ہم کتاب پڑھیں گے تو آپ خود دیکھیں گے ایک موضوع پر بنا ہوا ہے اور موضوع کے متعلق پھر قرآن آیتیں ہیں احادیث ساری کی ساری ایک جگہ پہ جمع ہیں تو اس لیے جو کوئی خطبہ دینا چاہے درس دینا چاہے کسی بھی موضوع کے اوپر سارے کے سارے موضوع تیار شدہ مواد یہاں پر قرآن آیتیں اور صحیح احادیث یہاں پر موجود ہیں تو یہ اس کتاب کی خصوصیت ہے یہ اس کتاب کا درجہ ہے اب بات کرتے ہیں اس کتاب کے مصنف کے بارے میں کہ یہ کتاب کو لکھنے والے یہ کون ہیں تو اس کتاب کو لکھنے والے کا نام ہے جی ابو زکریہ یہ اس امام کی کنیت ہے محی الدین یہ ان امام کا لقب ہے محی الدین یعنی کہ دین کو زندہ کرنے والے یحییٰ بن شرف یحییٰ یہ ان کا نام ہے شرف یہ ان کے والد کا نام ہے النووی تو پورا نام ابو زکریہ محی الدین یحییٰ بن شرف یہ آپ کے شروع والے پیج کے اوپر یہ یہاں پر لکھا ہوا ہے ٹھیک ہو گیا اور یہ وہی امام ہے توجہ سے بات سمجھیے گا یہ امام کا رتبہ اور مرتبہ دیکھیں یہ وہی امام ہے کہ جنہوں نے صحیح مسلم کے حدیثوں کے اوپر باب لکھے ہیں صحیح مسلم کی جو شرح لکھی ہے نا وہ انہی امام نووی رحمہ اللہ نے لکھی ہے یعنی کہ آپ خود اب اندازہ لگائیں کہ یہ کتنے پائے کے اور کتنے زبردست امام ہیں تو یہ ہو گیا جی مصنف کا بھی نام ہو گیا مصنف کے ساتھ ساتھ کتاب کا بھی میں نے آپ کو سامنے تھوڑا سا تعارف کروا دیا اور اب ہم کتاب کو شروع کرتے ہیں کتاب ہماری یہ اب کتاب کو اپنے پاس سامنے کھول لیں تاکہ میں مقدمے کے بارے میں آپ کے سامنے عرض کر دوں یہ پیج نمبر 11 اپنے پاس آپ اوپن کر لیں تو جن کے پاس کتاب نہیں ہے وہ انشاءاللہ ویڈیو کے اندر نا وہ کتاب میں ساتھ اٹیچ کر دوں گا تو وہ خود آپ دیکھ لیں گے کہ کتاب ساتھ ساتھ چل رہی ہے لیکن یہ کہ گفتگو کو بڑی توجہ اور انہماک سے سماعت فرمائیے گا تاکہ ہم اپنے وقت کے اندر 20-25 منٹ جو ہمارے پاس ہے نا اس کے اندر ہم یہ سارا مقدمہ کلیئر کر سکیں جی تو یہ مقدمہ لکھا ہے انہی امام نے جن کا میں نے آپ کو تعارف کروایا امام نووی رحمہ اللہ تعالیٰ نے مقدمہ یہ ہوتا ہے کہ جو کتاب میں لکھنے لگا ہوں نا اس کتاب کے اندر میں کیا کیا چیزیں بیان کروں گا کس موضوع کے متعلق یہ میری کتاب ہوگی
तो इन इमाम नबवी रहमहुल्ला ने ये किताब लिखी है, तो इसके मुकदमे के अंदर उन्होंने तीन कुरानी आयतें, पूरे मुकदमे के अंदर तीन कुरान करीम की आयतें और चार अहादीस नबवी, चार अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक शेर को ज़िक्र किया है। वो शेर भी बहुत ही कमाल का शेर है। तो अब मैं जितने भी यहाँ पर पैरे हैं ना जी, उन पैरों के अतबार से आपके सामने खुलासा अर्ज करता हूँ जी। पहला पैरा अल्हम्दुलिल्लाहिल वाहिदिल कहार अल अज़ीज़िल गफ़ार से लेकर ये अहमदुहु अबलगु हमदन व अज़काहु व अशमलहु व अनमाहु, यहाँ तक ये पहला पैरा है। इसका खुलासा यह है कि इसके अंदर हज़रत इमाम नबवी रहमहुल्लाहु ताला ने अल्लाह ताला की हमद को बयान फरमाया, अल्लाह ताला की तारीफ को बयान फरमाया, जिसका हम पर हक बनता है कि हम अपने खालिक, अपने मालिक, अपने राज़िक की हमद बयान करें, तारीफ बयान करें। तो उन्होंने इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अपनी किताब का आगाज़ मुकदमे से किया है, और मुकदमे में सबसे पहले अल्लाह ताला की हमद सना बयान की है, अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की है, उसमें अल्लाह ताला की अस्मा और सिफात का जिक्र किया है, अल्लाह ताला का राज़िक, मालिक, खालिक होना, मुदब्बिर होना, कायनात का मुदब्बिर होने को बयान करके अल्लाह ताला की हमद सना बयान की है। ठीक हो गया, आगे दूसरे पैरे के ऊपर आ जाए। दूसरा पैरा व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहुल बर्रुल करीमुर रऊफुर रहीम, यहाँ से दूसरा पैरा शुरू होता है और ये ख़त्म होता है यहाँ पर वसाइरिस सालिहीन, यहाँ तक ये दूसरा पैरा मुकम्मल होता है। इस दूसरे पैरे के अंदर उन्होंने हज़रत इमाम नबवी रहमहुल्ला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि हमारे महबूब हैं, हमारे नबी हैं, हमारे पैगंबर, हमारे रसूल हैं, और आपके अस्हाब, आपके आले अहलुल बैत, उनका उन्होंने तذکرہ किया है। तذکرہ करने के बाद उनके आप अलैहिस्सलाम के ऊपर दुरूद भेजा है, अस्हाब रसूल के ऊपर रहमतें की दुआ की है, और अस्हाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मोमिन मुसलमान मर्द औरत के लिए उन्होंने दुआए मगफरत और दुआए सलामती की दुआ वो की है। ठीक हो गया, ये दूसरे पैरे का खुलासा है। अब आ जाइए तीसरा पैरा। तीसरा पैरा इंतहाई अहम है, यहाँ से अपनी बात का आगाज़ कर रहे हैं, अपनी बात को शुरू कर रहे हैं। तो इस तीसरे पैरे के अंदर वो तमहीद बांध रहे और आपको और किताब पढ़ने वालों को मोटिवेट कर रहे हैं, और यहाँ पर उन्होंने दो आयतें बड़ी कुरान पाक की, बड़ी ही टॉप की और कमाल की आयतें यहाँ पर पेश की हैं। पहली आयत उन्होंने पेश की है वमा खलकतुल, ये जो सुरख रंग का निशान, सुरख रंग की आयत है, ये कुरान करीम की आयत है सूरह अज़्ज़ारियात की। तो अल्लाह ताला में इरशाद फरमाते हैं वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून मा उरीदु मिनहुम मिर रिज़्क़िन वमा उरीदु अन युत्इमून, कि अल्लाह फरमाते हैं कि मैंने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, उनसे मैं किसी भी रिज़्क़ का मुतालबा नहीं करता कि वो मुझे रिज़्क़ दे, मुझे खाना खिलाएं, इसका मुतालबा नहीं है, बल्कि इन्नल्लाहु अर्रज़्ज़ाकुदुल कुव्वतिल मतीन। तो ये कहते हैं कि हाज़ा तस्रीहुन बिअन्नहुम खुलिकू लिल इबादा, कि ये आयत इस बात को वाज़े करती है कि इंसान की तख्लीक, इंसान का दुनिया में आने का मकसद वो अल्लाह ताला की इबादत है। तो जो कह गए ये बात को शुरू कर रहे हैं, यानी कि आपका जहन बना रहे हैं कि हम हदीस पढ़ना चाहते हैं, हदीस पढ़ाना चाहते हैं, हदीस लिखना चाहते हैं, हदीस लिखवाना चाहते हैं। तो इन्होंने सबसे पहले आयत पेश की है कि इंसान की तख्लीक का मकसद, इंसान का दुनिया में आने का मकसद, इंसान की पैदाइश का मकसद वो अल्लाह ताला की इबादत है, अल्लाह ताला की हमद सना बयान करना है। ठीक है, अब चूँकि हम दुनिया के अंदर रहते हैं, दुनिया के अंदर आए हैं, तो कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया की एक मिसाल बयान की है। तो उस दुनिया की जो मिसाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाई है ना कुरान पाक में, वो मिसाल वाली आयत इन्होंने यहाँ पर जिक्र की। दूसरी आयत देखें इन्नमा मतलुल हयात दुनिया कमा इन अनज़लनाहु मिनस समाई फख्तलत बिह। अब ये आयत ज़रा तवज्जो से सुनिएगा, और किस तरह ये लोगों का जहन कुरान की तरफ, हदीस की तरफ, दीन की तरफ, इस्लाम की तरफ ये लगा रहे हैं। इसमें ये आयत लेकर आए हैं, इस आयत के लाने का मकसद ये है कि देखे
अल्लाह ताला ने फरमाया कि आसमान इस दुनिया की मिसाल इस तरह है जैसे कि आसमान से कोई बारिश बरसती है, तो बारिश बरसने की वजह से ये खेती, ये गंदम, ये जो अनाज, ये गल्ले ज़मीन के निकलते हैं, खेती हरी भरी हो जाती है। अब जब खेती हरी भरी होती है तो जो किसान होता है, जो खेती को बोने वाला होता है, जब खेती मुकम्मल तौर पर तैयार हो जाती है ना, तो अब वो किसान बड़ा खुश होता है कि बस अब ये काटूँगा और मेरा गुजर बसर, मेरी ज़िंदगी आसान होगी, मेरे बीवी बच्चों की ज़िंदगी आसान होगी। अब ये वो किसान तो ये सोच रहा है कि बस अब ये खेती तैयार है, बस मैं काटूँगा और मेरी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं कि अभी वो सोच ही रहा होता है कि अल्लाह ताला का अज़ाब और अल्लाह ताला का हुक्म, अल्लाह ताला का अमर आ जाता है, वो सारी की सारी खेती बनी बनाई तैयार की हुई वो सारी की सारी तबाह बर्बाद हो जाती है। तो पूछते हैं अल्लाह ताला, क्या उस बंदे के पास, उस बंदे के पल्ले कुछ रहता है? कुछ भी नहीं रहता, सारा कुछ ही उसका गया, सारा कुछ इसका आसरा, जो उसकी उम्मीद थी कि मैं इस खेती को की वजह से, इस खेती की वजह से अपनी आखिर अपनी ज़िंदगी वो आसान हो जाएगी, मेरी ज़िंदगी के मसाइल वो हल हो जाएंगे, लेकिन खेती ही सारी की सारी गई। इसी तरह अल्लाह फरमाते हैं दुनिया की मिसाल इसी तरह है कि ये जो दुनिया है ना, दुनिया, इस दुनिया के अंदर भी इंसान इसी तरह आता है, सारी ज़िंदगी इंसान मेहनत करता है, कमाता है, पैसे बनाता है, मालो दौलत जमा करता है। जब इंसान देखता है ना कि मेरा मकान अब बन गया, अब मैं कामयाब हो गया, मेरे पास बैंक के बहुत पैसा पड़ा है, दौलत है, गाड़ियाँ हैं, बैंक बंगले हैं, सारा कुछ है, लेकिन उसकी ज़िंदगी का अंत आ चुका होता है, उसकी ज़िंदगी की इंतहा आ चुकी होती है, उसके जाने का वक्त यानी कि बुढ़ापा आ चुका होता है, उसकी मौत का वक्त करीब आ चुका होता है। तो अब ये इमाम साहब दो आयतें लाकर मेरा आपका ये जहन बनाते हैं कि देखो भाई, दुनिया के अंदर आने का मकसद हमारा इबादत है, और दुनिया की मिसाल अल्लाह ताला ने ऐसे बयान किया कि खेती तैयार हो तो खेती से कोई नफ़ा हासिल नहीं होगा आपको, आप ज़िंदगी के अंदर जो मर्ज़ी बना लें, जो मर्ज़ी जितना मर्ज़ी पैसा जमा कर लें, आखिर इंतहा मौत है। तो जब मौत ही आनी है, इबादत ही है, तो उसका फिर हम बेहतरीन जो हल है वो हम हल ये करते हैं कि हम क्यों ना अपनी इस ज़िंदगी को, क्यों ना हम अपने इस मिशन को दीन के अंदर, अल्लाह ताला के दीन की खिदमत के अंदर हम लगा दें। तो ये दो आयतें पेश करने का इनका मकसद ये था। उसके बाद चौथे नंबर पर इन्होंने एक शेर बयान, शेर यहाँ पर लिखा है। अब वो शेर आपके लिए, यानी कि जो आप पढ़ने के लिए, किताब पढ़ने के लिए आए हैं ना जी, ये शेर आपके लिए। अब ज़रा शेर के ऊपर तवज्जो रखिएगा, किताब अगर आपके सामने है, खुली है, वरना वीडियो के अंदर इंशाल्लाह आपको ये शेर नज़र आ जाएगा। शेर है जी, इन्ना लिल्लाहि इबादन फुताना, कि बेशक अल्लाह ताला के कुछ ऐसे बंदे हैं जो कि बहुत समझदार हैं, बहुत अक्लमंद हैं। तलाकुद दुनिया, उन्होंने दुनिया को तलाक़ें दे दी हुई हैं, उन्होंने दुनिया को तलाक देकर छोड़ दिया हुआ है। वह खाफुल फिताना, और इस दुनिया के फितने से, आजमाइश से वो डर गए हैं। दुनिया का फितना माल, दौलत, शोहरत, औरत, ये दुनिया के फितने से वो डरे हुए हैं। नाजारू, उन लोगों ने, यानी कि जो अल्लाह ताला के ज़हीन और अक्लमंद बंदे हैं, उन्होंने देखा, गौर व फिक्र किया, फ़ीहा, इस दुनिया की ज़िंदगी में, फलम्मा आलिमू, तो उन्होंने जान लिया, उन्होंने पहचान लिया, अन्नहा, कि बेशक ये दुनिया, लैसत लिहय्यिन वतना, कि ये किसी ज़िंदा बंदे के लिए रहने की जगह नहीं है, यानी कि यहाँ पर कोई इंसान हमेशा के लिए नहीं आया, यहाँ पर जो आया उसने जाना ही जाना है, मरना ही मरना है उसने। तो फिर उन बंदों ने क्या किया, नेक बंदों ने, ये शेर का आखिरी हिस्सा, जअलूहा लुज्जतन, उन्होंने इस दुनिया की ज़िंदगी को लुज्जतन, एक गहरा समुंदर बना लिया। अब जब समुंदर को पार करना हो तो किस चीज़ की ज़रूरत है होती है जी, समुंदर है पानी, उसके ऊपर से हमने पार, समुंदर के दूसरे किनारे पर जाना, किस चीज़ की ज़रूरत है हमें, कश्तियों की। तो यहाँ पर इमाम साहब फरमाते हैं शेर के अंदर, जअलूहा लुज्जतन, कि उन अल्लाह के नेक बंदों ने इस दुनिया को समुंदर बना दिया, वत्तखज़ू सालिहल आमाली, और नेक आमाल को उन्होंने कश्ती बना लिया, वह सालिहल आमाली फ़ीहा सुफूना, कि इस नेक आमाल को उन्होंने कश्तियाँ बना लिया, कि इस दुनिया से गुजरना है तो नेक आमाल ले लो, नेक आमाल ले लोगे अपने पास तो इस दुनिया से अच्छी तरह गुजर जाओगे और दुनिया के पार लग जाओगे, आगे फिर मोजे, यानी कि एक समुंदर है ना, समुंदर से गुजरना है तो कश्ती का सहारा लेकर
समुंदर से गुजरकर आगे फिर वो जजीरा आ जाता है, खुश्की आ जाती है, वहाँ पर हम बड़े ही आराम के साथ रह सकते हैं। ठीक हो गया जी। तो ये था जी चौथे नंबर पर चीज़ जो उन्होंने शेर के तौर पर बयान की है। आगे पाँचवें नंबर पर जो है जी पैरा फ़ाइदा कान हालुहा मा वसफ्तुहू, यहाँ से लेकर ये जो पैरा यहाँ पर ख़त्म होता है खैरुल लका मिन हुमुरिन नामी, यहाँ तक ये पाँचवा पैरा है। इस पाँचवें पैरे के अंदर उन्होंने जो इमाम साहब मुसन्नफ़ हैं उन्होंने इस किताब की वजह तालीफ को बयान की है कि मैंने ये किताब क्यों लिखी है और हमें हदीस क्यों पढ़नी चाहिए, हदीस का मशगला हमें क्यों इख्तियार करना चाहिए। उन्होंने इस पैरे के खुलासा ये है, उन्होंने इस पैरे के अंदर कहा है कि जब दुनिया की ये हकीकत है कि यहाँ पर कोई भी ज़िंदा नहीं रहेगा और दुनिया की मिसाल ये दुनिया बेवफा है, यहाँ पर जो आया उसको जाना ही जाना पड़ेगा, तो कहते हैं कि अकल वालों को चाहिए, ये इंसाफ वाले इंसानों को चाहिए कि दीन का रास्ता इख्तियार करें और दीन में से सबसे आला जो चीज़ है ना, सबसे आला मशगला जो है वो हदीस नबवी काल अल्लाह व काल रसूल का रास्ता है कि अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है, रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया है। ये जो रास्ता है ना ये बहुत ही अच्छा रास्ता है, ये बहुत ही उम्दा रास्ता है। कहते हैं कि इसी रास्ते की वजह से मैंने इस किताब को तसनीफ़ किया है, मैंने इस किताब को लिखा है, मैंने इस किताब को लिख कर अवामुन्नास के लिए, लोगों के लिए रख कर अपने ज़खीरा आखरत को तैयार किया है। तो इस पैरे के अंदर एक तो कुरान पाक की आयत ये देखें जो सुरख निशान वाली है, वतआमनु अलल बिर्रि वत्तक़्वा, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो, तो इसलिए मैंने तमाम अहबाब की मदद करने के लिए इस किताब को लिखा है। ठीक हो गया। आगे उन्होंने चार अहादीस में ज़रा बात समेटता हूँ क्योंकि हमारे 17 मिनट हो चुके हैं, आगे रहता भी है, मैं ज़रा बात को ज़रा जल्दी करता हूँ। वक़द सह, ये आगे हदीसें उन्होंने पेश की हैं, हदीसों एक मरतबा सुन ले तर्जमा, हदीसें बहुत ही कमाल की हदीसें हैं वो हमारे इस मौज़े के मुतल्लिक हैं। वक़द सह अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये इसी पाँचवें पैरे के अंदर मौजूद है कि वल्लाहु फ़ी आउनिल अब्दि मा काना अल अब्दु फ़ी आउनि अखीहि, कि अल्लाह ताला बड़ी मज़ेदार हदीस है, अल्लाह ताला उस बंदे की मदद करता रहता है जो कि अपने भाई की मदद करता रहता है। यानी कितनी खूबसूरत हदीस है कि जो कोई बंदा अपने भाई की मदद कर रहा है, अपने भाई का कोई काम है वो कर रहा है, चाहे दीनी काम हो, दुनियावी काम हो, कोई मुश्किल हो, कोई परेशानी हो, वो बंदा उसकी दूर कर रहा है। तो हदीस में आता है, इन्होंने ये हदीस पेश की है कि अल्लाह ताला उस बंदे के काम को संवारता है, अल्लाह ताला उसके जो मुश्किलात है अल्लाह ताला उसकी मुश्किलात को दूर करता है। ये पहली हदीस। दूसरी हदीस उन्होंने बयान की है, मन दल्ला अला खैरिन फलहु मिस्लु अजरि फाइलिही, कि जो कोई भी किसी को खैर की, कोई अच्छाई की, कोई नेकी की दावत देता है तो नेकी करने वाले को उतना ही अजर मिलता है जितना के हुक्म देने, हुक्म के ऊपर चलने वाले को। यानी कि मिसाल के आपने किसी को नेकी का नमाज का कहा, आपके कहने की वजह से कोई बंदा नमाज पढ़ने के लिए चला गया, अब जो जो नमाज पढ़ रहे हैं जितना अजर वो नमाज पढ़ने वाले को है उतना ही अजर अल्लाह ताला आपको देंगे क्योंकि आपने उसकी नेकी की तरफ रहनुमाई की है, नमाज की तरफ, अच्छे काम की तरफ आपने रहनुमाई की है, तो उसका पूरा पूरा अजर आपके नामाए अमाल में लिखा जाएगा। तीसरी हदीस बयान की है, मन दआ इला हुदन कान लहु मिनल अजरि मिस्ल उजूरि मन तबिअहु ला यनकुसु ज़ालिका मिन उजूरिहिम शैअ। ये भी मफहूम उसका हदीस का यही है, जो कोई भी किसी को हिदायत की तरफ लगाता है, किसी अच्छाई की तरफ लगाता है, तो जो कोई जितने भी उसके ऊपर अमल करते रहेंगे, जितने भी उसके पीछे चलते रहेंगे, उन तमाम का अजर वो नेकी का हुक्म देने वाले को, नेकी पे लगाने वाले को मिलता रहेगा जिसने पहले सबसे पहले नेकी का आगाज़ किया था। चौथी हदीस पेश की है, व अन्नहु क़ाला ली अली जिन, के बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला से फरमाया था, फवल्लाहि लअन यहदियल्लाहु बिका रजुलन, रसूलुल्लाह ने कसम उठा के इरशाद फरमाया था हज़रत अली को, ऐ अली अगर तेरी वजह से अल्लाह ताला ने किसी एक बंदे को भी हिदायत दे दी तो खैरुल लका मिन हुमुरिन नामी, तो ये सुरख ऊँटों से ये सौदा बेहतर होगा। यानी कि ऊँट उस वक़्त की बेहतरीन सवारी थी। आप इस्लाम ने फरमाया कि एक बंदा भी तेरी वजह से हिदायत पर आ गया तो ये सुरख ऊँटों से भी बेहतर है। तो कहते हैं कि मैंने इन अहादीस की बुनियाद पर
इन आय कुरानी आयतों की बुनियाद पर मैंने ये हदीस का मशगला इख्तियार किया है, इस हदीस के मशगले को इख्तियार करके ये किताब लिखकर आपके सामने पेश की है ताकि आप पढ़ें, इसके मुताबिक अमल करें और मुझे भी उसका अजर मिलता रहे। ठीक हो गया, आगे छठा पैरा। छठा पैरा शुरू होता है फरा आई तू अन अज मा मुख्तसर मिनल अहादीस सहीहा। अच्छा, इस पैरे के अंदर उन्होंने अपनी इस किताब का तारुफ करवाया आपके कि ये किताब जो है आपके सामने खुली हुई है, इस किताब के अंदर मैं क्या बयान कर रहा हूँ, इसके अंदर कौन सी अहादीस है, कौन कौन सी इसके अंदर अबवाब है। तो कहते हैं कि इसके अंदर मैंने सिर्फ सही जो अहादीस है सिर्फ उनको ही जमा किया है, कोई ज़ईफ हदीस को मैंने इस किताब के अंदर नहीं रखा। और इसके अंदर हर किस्म की यानी कि आदाब की, तरहीब की, तरगीब दिलाने की, लोगों को अल्लाह के अज़ाब से डरवाने की, और तहारत की, नमाज की, रोज़े की, हज की, ज़कात की, अखलाक की, तहारत की, दिल को पाक करने की, दिल की तमाम बीमारियों की, जितनी भी इस मौजू के ऊपर अहादीस हैं वो कहते हैं कि मैंने इन्हें इस सारी की सारी किताब के अंदर वो अहादीस आपके सामने बयान की हैं। आगे जी सातवां पैरा उन्होंने इस किताब की खसूसियात को बयान की है कि पहले तो किताब का तारुफ करवाया छठे पैरे में, अब सातवें पैरे में उन्होंने आपके सामने इस किताब का तारुफ खसूसियत रखी है। कहते हैं कि इस किताब के अंदर ना मैंने जो मशहूर अबवाब हैं या जो मशहूर चीज़ें हैं जो ज़्यादातर लोगों की ज़ुबानों के ऊपर मसाइल आने वाले हैं, तो मैंने क्या किया है, मैंने उन तमाम के मसाइल को अबवाब की शक्ल में लिखा है, यानी कि बाबु सलात, बाबुल हज, बाबु ज़कात। कहते हैं फिर मैंने उसके मुतालक जितनी भी कुरान करीम के अंदर आयतें थी वो सारी की सारी मैंने आयतों को वहाँ पर लेकर आया हूँ, और फिर जितनी भी सही बुखारी के अंदर, सही मुस्लिम के अंदर और बाकी सिहासिता के अंदर जितनी भी अहादीस उसके उस मौजू के मुतालक थी वो सारी की सारी मैंने उस किताब के मौजू के अंदर, उस किताब के अंदर मैंने रखी हैं। तो कहते हैं ये मेरी किताब का ये खासा है कि मैंने इसके अंदर कुरान करीम की आयतों को भी लेकर आया हूँ और अहादीस को भी लेकर आया हूँ। ठीक हो गया, आगे आठवें ओ जो पैरा है वह अर्जु इन तम हाज़ल किताब अन यकून साइकन, यहाँ से लेकर आखिर तक वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। ये जो आखिरी पैरा है ना इस पैरे के अंदर मुसन्नफ़ इमाम नबवी रहिमहुल्लाह ताला ने आपके सामने एक दरख्वास्त की है, आपके सामने एक इल्तिमास की है कि जो भी बंदा मेरी इस किताब को पढ़े, मेरी इस किताब से मुस्तफीद हो, फ़ायदा हासिल करे, तो कहते हैं कि उस बंदे को चाहिए कि मेरे लिए, मेरे वालिदैन के लिए, मेरे असातिज़ा के लिए, मेरे अजीज़ व अकारब के लिए और जितने भी मेरे अहबाब हैं जिन्होंने इस किताब को लिखने के अंदर, इस किताब को छापने के अंदर मेरे साथ मुआवन बने हैं, मदद की है, उनकी मगफरत के लिए, उनके दर्जात की बुलंदी के लिए, उनकी आखरत के लिए आप सभी ने दुआ करनी है। और इसी चीज़ को मैं आपके लिए सामने भी ये रखता हूँ कि आपने मेरे लिए, मेरे वालिदैन के लिए, मेरे दोस्तों अहबाब के लिए, मेरी औलाद, मेरी बीवी बच्चों के लिए और तमाम उम्मत मुसलमा के लिए आपने दुआओं में याद रखना है और दुआ करते रहना है। तो ये था जी एक पूरे के पूरे मुकदमे का खुलासा। हमें समझ आ गया कि मुकदमे के अंदर क्या चीज़ है, क्योंकि मुकदमा अगर समझ आ गया तो हमें आगे समझना आसान होगा कि किताब के अंदर हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, क्या इसके अंदर बयान हुआ होगा और कौन सी चीज़ें इसमें बयान हुई होंगी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस किताब को अच्छी तरह समझ के फिर इसके मुताबिक अल्लाह ताला हमें अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।